दर्शक बंधु ओडिशा न्यूज एक्सप्रेस रे आपनको स्वागत। एबे भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर जहाँ सूचना आसी पहुंची कि ताकती मिल आश्वस्ति। आसंता 22 तारिख में बंगोपसागर में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही। 24 नहीं पार अवपत्र रूप एने भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर केउ जिला को कड़ा सतर्क सूचना जारी कराई आसतु जाना। दर्शक बंधु संपूर्ण खबर देखा पूर्व आपड़ जब आम चैनल को प्रथम थर आसते ही चैनल को सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखिए जहाँफल आम चैनल लेटेस्ट न्यूज आपण सर्वप्रथम पाइपर। तो चलतु डेरी नक आज खबर पर नजर पकाइबा। आसंता 22 बंगोपसागर में सृष्टि हो पारे लघुचाप क्षेत्र। दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर में एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही। एने भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दी जाएगी। क्रमे घनीभूत हो 24 तारिख में अवपात रूप नहीं पारे। एबे यार गतिपथ तीव्रता इत्यादि अस्पष्ट रही। आसंता 3 ରୁ 4 दिन मध्य यह सिस्टम संपर्क में अधिक तथ्य मिल पारे बोली कहुई। पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर में एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही। क्रमे घनीभूत हो उत्तर पूर्व दिगरे गति करिवो। केन्द्रीय बंगोपसागर में अधिक घनीभूत हो 24 तारिख में अवपातर रूप नेबार संभावना रही। यार प्रभाव में ओडिशा उपर केबे प्रभाव पड़िबो और यार प्रभाव में ओडिशा रे केबेठु पागर परिवर्तन हेबा सह वर्षा हेबो ताहा जणा पड़ी नाही। किछि दिनर व्यवधान पर राज्यर खरा बढ़ी। आसंता 20 और 21 तारिख राज्यर किछि जिले में प्रचंड ग्रीष्म प्रवाह होबार संभावना थिबा पाणीपाग केन्द्र पूर्वानुमान करिछि। यह 20 तारिख में 6 जिला और 21 तारिख में 14 जिला येलो वार्निंग जारी करा जायछि। ब्यूरो रिपोर्ट ओडिशा न्यूज एक्सप्रेस।